मिट्टी की ईटे बनानी थी उसके ऊपर आप चढ़ गई है क्योंकि ये सूख चुकी है सारी की सारी सूखी हुई है ये देखें जख्म दुख रहा है अल्लाह खैर करेगा जरूर लेंगे यारे और ले भी आए हैं दवाई और ये देखें जी अभी तक पानी जमा है यहाँ पर हो गए। आमीन सुबह तमाम देखने वाले बहन भाइयों को असल वरहत ला वरक उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हो आपकी दुआओं से हम भी ठीक ठाक हैं माशाला जी इस विलोक की शुरुआत करता हूँ अल्लाह पाक आपको खुश रखे आबाद रखें इशाद रखें फूलों की तरह महकते रहें हमारे प्यारे बहन भाई और जो बे औलाद हैं अल्लाह पाक उन्हें औलाद से नवाजे और जो बीमार हैं अल्लाह पाक उन्हें शफा दे बाकी अल्लाह की ज़्यादा है देने वाली वो ही है रिज्क देती है इंसान को जहाँ कहीं भी रहता हो

ये दरारें पड़ी हुई हैं और सारी जो ना मटी है ना मट्टी ये सूख चुकी है अब दोबारा इसे बच्चे बनाएंगे कितनी मेहनत होती है ये मजदूर बंदा जानता है बेहतर और जब इसे दोबारा बनाएंगे ना तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होगी तो ये ईटें जो है ना वो ख़राब हो चुकी हैं अब दोबारा इसे इधर डालेंगे जी हाँ तो हाँ जी तो फापे हां जी मालिक है और काम का ना ना का बस एक तरीके यकीन बची हां जी हां मतलब जी हां रोक देता है हां बस मालिक है ना उनकी मर्जी है क्या भी खड़ी आप कह रहे हैं ऐसा की मैं करूं अच्छा तो ता तादी ता ता घिंदा तादी ता खा पा हां ताजा निजाम होते हमारा बाबा निजाम होते काम ना करो तो किथों कहूं सादा तो बिया कोई काम का नहीं सादा तो है ही असली है तो जी हां बस अल्लाह का आसरा करे वो कहते हैं ना जो अल्लाह का आसरा करते हैं उनके बेड़ियां जो पार हो जाती हैं राशन शाम तो बहुत तंग थी गया है सादा नेड़े अल्लाह खैर करेगा बालन त चैता पीन तोरे सामने और साकू कपड़े के दे उदासा राचन तो गिन उदासा कपड़े गिन दे जित्या हां बस हालात ये ना हमारे बहुत ही कम खा जी हाँ गम्खार लाते हैं बस अल्लाह का आसरा है मैं जो है ना नादिया के पास पहुँचाऊँ और नादिया जो है ना यहाँ पर अपनी बेटी को लेकर जो है ना जो हमारा काम है आप देखते हैं बारिश आई हुई है हर तरफ से आपको दिखाता हूँ ये देखें जैसे ना एक समंदर सा आया हुआ वैसे समंदर से और ये बैठा है जिस पर मैं काम करता हूँ अब कोई जगह नहीं रह गई जहाँ पर काम करें और घर के राशन के लिए भी बहुत मसला है और शादी भी करीब है और कपड़े वगैरह लेने हैं तो बच्चे तंग करें और देखें जी मैवेज कह रही है कपड़े लेने हैं तो बेटा ज़रूर लेकर दूंगा आपको कपड़े इन आपके वालद ज़िंदा हैं और तायात हैं तो कोशिश करेंगे कि अल्लाह पाक भी वसीला बना दे क्योंकि रब रहमान है और अलहदुल्लह वही है इंसान की सुनने वाला और नादिया जो है ना यहाँ पर बैठी है हाँ जी क्या आ गई है आ, कपड़े कह नहीं हाँ जी कपड़े नहीं हैं आपके ये तो मुझे पता है लेने जरूर हैं क्योंकि आपकी खाला की शादी है हाँ जी क्या कह रही हो मेवेश शादी पर जाना है जाना है पैदल है मेवेश ये सुर्खी कौन सी लगा रही हो ये आप अच्छा जी और नादिया देखें जी यहाँ पर बैठी हुई है हाँ जी दवाई लेकर आई है वो कहते हैं दिल का मसला है इलाज मुकम्मल करें

वसल पाकर रहमत करे जो है ना यहाँ पर काम पर पहुँचे हैं क्योंकि काम जो है ना हमारा बंद है क्योंकि ईंटें बनाना जो अभी तक इजाज़त नहीं मिली अभी दिन जो है ना तो यहाँ पर है इजाज़त मिल भी सकती है काम की और नहीं भी मिल सकती क्योंकि पूरा हफ़्ता जो है ना वो ख़त्म हो चुका है ये सामने पर जो न, है ना भट्ठा है जहाँ पर हम काम करते हैं और बारिश की वजह से देखें ये सारी ईंटें खराब हो चुकी हैं और ये देखें जी अभी तक पानी जमा है यहाँ पर तो आज मालिक कह तो रहे थे कि आपको इजाज़त मिल जाएगी काम की अभी तक नहीं मिली तो अल्लाह खैर करे कोशिश तो ये है कि काम की इजाज़त मिल जाए और देखें जी यहाँ पर जो ईंटें ख़राब हुई थी महरीन भाभी और माँ जी जो यहां है ना यहाँ पर आई हुई हैं उन्हें जो है ना दोबारा पीछे जो है ना फेंक रही हैं क्योंकि दोबारा इनकी मिट्टी बनाएंगे फिर जो है ना ईटें बनाएंगे तो जी हाँ हाँ जी क्या करूं देख हां दू तरह सिलां से लांसा ते सा चढ़ गए गर्मी भी है ना गर्मी है बस हो क्या ताली ढुक जा हां जी और जगह पर धुए से तो इठा कर दे ली लग से जी ये मतम बन जाता है गरीब बंदे के लिए बहुत ही मुश्किल पैदा हो जाती है सफाई करे सो तो इठा करे काम थी सी हां जी जब साफ सफाई ना बेसा को चल जावत देओ चा जी हाँ मजदूरी तो करनी है न साथ साथ में कोई पर आ सकते। आ, बहुत आएंगे पढ़ाने है, है, तो बहुत और घर का इंतजाम भी नहीं है बस जैसे ना अल्लाह ने वसीला बनाए ऐसे ही बनाता जाएगा क्योंकि घर में मेहमान आते हैं तो फिर जो है ना बहुत बड़े खर्चे भी होते हैं शादी है कोई

पानी का वाली को बड़े ये काम बहुत मुश्किल है बस साफ सफाई करे सवेरे सुबह देखो ज्यादा तो वह दे दी तो था जी अच्छा वाला सा... भाई ऐसा कुछ जो सफाई करनी पौधी है हाँ जी बेटे से जो ना ये ईटो को उठा कर जो ना पीछे आज फेंक दे रहा हूँ पीछा भूकाऊ हाँ बस सफाई करूँ बस अल्लाह खैर करेगा अल्लाह जो है ना हिम्मत देता इंसान को इंसान मजदूरी करता है रोए नहीं कपड़े बन जाएंगे आपके अल्लाह ने चाहा तो ज़रूर बस अल्लाह करे बस अल्लाह ने चाहा तो जरूर बन जाएंगे अभी शादी में कुछ दिन है बाकी हाँ रोए नहीं बेटा रोए नहीं सब बच्चों के जो है ना बन जाएंगे अल्लाह खैर करेगा ठीक है ना अल्लाह ही है वसीला बनाने वाला साथ लेकर देखें जी सारी बेटियां जो है ना अपनी माँ के साथ आ गई हैं और देखें और सब्जी भी काटी हुई है से देखें जी आज क्या बना रही है नगमा बाजी हाँ काटे भी हुए हाँ जी, जी काम भी बंद है न हमें कपड़े के ना ना कपड़े। सरप्राइज़ है अपनी बहन के लिए और माजी के लिए सबसे बड़ी खुशी भी है तो क्योंकि प्यारी बाजी ने जो है ना इतनी दूर से हमारे लिए और मेरी बहन के लिए जो है ना कुछ रकम भेजी है तो इनकी अमानत थी और मैं इन्हें देने के लिए आया हूँ तो वो देकर जो है ना मैं जाता हूँ क्योंकि मुझे ना काम है मैंने भी ईंटें बनानी है और चल के माँ को जो है ना ये अमानत देते हैं वो हमारी बहन को देंगी पूरे देखें जी दस हज़ार रुपये हैं ये देखें माशाल्लाह जी तो मेरी प्यारी बाजी के लिए दुआ भी कर दें ਹਾਲਾਂਕੁ ਬਹੁਤ ਦੇਵੇ ਹਾਲਾਂਕੁ ਦਾ ਰੇਤ ਕਿ ਬਰਕਤ ਪਾਵੇ ਆਮੀਨ ਜਿੰਦਗੀ ਰੱਖੇ ਬੜੀ ਜਿੰਦਗੀ ਵਾਲੀ ਹੋ ਗਏ ਆਮੀਨ ਬੱਚਾ ਦੀ ਜਿੰਦਗੀ ਰੱਖੇ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ੌਹਰ ਦੀ ਵੀ ਜਿੰਦਗੀ ਰੱਖੇ ਆਮੀਨ ਸੁਮਾ ਦੀ ਜਿੰਦਗੀ ਰੱਖੇ ਜੀ ਹਾਂ ਕੋ ਬਹੁ ਬਹੁ ਦੇਵੇ ਉਹ ਸਾਡਾ ਵਸੀਲਾ ਬਣ ਗਏ ਜੀ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਧੀ ਦਾ ਵੀ ਵਸੀਲਾ ਬਣ ਗਏ ਆਮੀਨ ਆਮੀਨ ਦੇ ਇਤਨਾ ਦੇਵੇ धेर धेर जी हाँ और... रात जीतू और ये मैंने आपको पैसे दे दिए ना जी तो जी आप हमारी बहन को लेकर जाए खुद जा जाए ना इनका जो है ना जो सामान बने वो लेकर आ जाए अल्लाह दे देते जी हाँ और आप जाए ना करना जी आप जाए और जो है ना दे हमारी प्यारी माँ जी जो है ना शहर गई थी क्योंकि ये देखें बहुत सा सामान खरीद किया है और ये देखें जी हमारी प्यारी बाजी जो यूके में जो है ना रईश वजीर है उन्होंने जो है ना हमारी प्यारी बहन में के लिए जो है ना कुछ रकम दी थी क्योंकि इसकी पसंद की चीज़ें लेनी थी तो ये देखें जी बहुत ही खूबसूरत चीज़ें हैं और ये देखें हाँ जी देखें माँ जी जो है ना गर्मी में गई थी मैं जो है ना दूर रहता हूँ और मसला ये था कि मोबाइल मेरे पास था और मैं जो है ना आप पहुँचाऊँ तो माजी जो है ना गर्मी में बहुत ही शदीद गर्मी थी तो उसमें जो है ना ख़रीदारी करके वापस आई हैं आप जो है ना दरख्त की छांव में बैठी हुई हैं गर्मी देखें इतनी तेज़ है और देखें जी ये सारा सामान जो ना है ना लेकर आई हैं हमारी प्यारी बहन की पसंद का महनाज की और ये देखें जी सारी बहुत ही खूबसूरत चीज़ है पसंद ना करना दे आ जी क्योंकि उसकी चीजें मर्जी से लेनी है ना। दे तो दे दे तो दे तो दे तो। और प्यारी बाजी ने जो ना हमारे लिए इंतजाम कर ही दिया और उसकी फरमाइश भी जो है हमारी बहन महनाज की पूरी हो गयी अल्लाह देते जी हाँ

ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜੀ ਹਾਂ ਬਸ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਹਾਂ ਉਹ ਮੇਰੀ ਹੈਲਪ ਕਰੇ ਨਹੀਂ ਪਈਏ ਮੇਰੀ ਵੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੁਤੇ ਨਹੀਂ ਪਈਏ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੋ ਨਾ ਸਮਾਨ ਬਣਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮਾਰੀ ਮਹਿਨ ਦਾ ਜੀ ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰੱਖੇ ਬੜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਾਲੀ ਹੋਵੇ बारिश आई हुए घर का राशन के भी हालात खराब है हर किसी के जो हमारी फैमिली है उनके भी बहुत ही मुश्किल से जो है घर के निजाम भी बहुत मुश्किल में पड़ गए हैं तो इस वजह से जो है ना जो पैसे आते है वो लग जाते हैं घर में जी हाँ बहुत अच्छा किया आपने कि हमारी बहन के लिए जो है जो उनकी चीजें पसंद की थी वो आप ले आई है को और देखे जी नगमा बाजी भी यहाँ पर बैठी हुई है जी हाँ बिल्कुल जी हाँ जी हाँ देखें जी यहाँ पर मेहनत हाँ जी देखें साथ में जो ना थोड़े से पैसे जो बचे थे उसकी जो ना बाल्टी लेकर आई है ना घर का निजाम तो चलाना है ना अरबी भी खा हाँ सही है बस ऐसा, ऐसा ऐसा जो ना निजाम बनता ही जा रहा है जी, तो जी, हाँ, ताला ताला प्यारी प्यारी जी हाँ बेशक अल्लाह बेशक हमारी हाँ सात समंदर पार दे बैठे दे हैं और हमारी इतनी फुर्सत भी नहीं थी सोच थी अल्लाह जी हाँ और मैं नहीं है। हाँ जी हाँ दिया जैसे बर्तन है घर के लिए इस्तेमाल के लिए पेटियाँ वगैरह होती हैं बड़ी चीज़ें तो इंसान नहीं ले सकता अल्लाह ने चाह दिया तो जरूर अपनी बहन को लेकर देंगे और हर चीज़ जो ज़रूरत की होती है बर्तन होते हैं जैसे की चीज़ें हैं पेटियाँ होती हैं बड़ी बड़ी चीज़ें हैं फुर्सत नहीं है अल्लाह का आसरा है बेशक अल्लाह ने चाह तो ज़रूर पूरी होंगी अल्लाह ने चाह तो ज़रूर पूरी होंगी क्या पता के तै पूछावे जी हां बेशक अल्लाह की जात है तेरा इनका नसीब है एक दिन बेटी अल्लाह पाक मेरा वसीला बनेदा सी ते अल्लाह पाक दे मान वाला है हां यतीम बची है अल्लाह दे रहा है अल्लाह ने हमारी तो प्यारी दा बाजी दा को जो ना जी हां अल्लाह उनको बहुत देवे देरोंदा सहारा बल गई बेशक